अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम सीखेंगे साउंड्स ऑफ हरूफ तहजी यानी उर्दू हरूफ तहजी के साउंड्स। ये इसलिए ज़रूरी है, कुछ स्टूडेंट्स जो इंग्लिश मीडियम में होते हैं वो नहीं पढ़ पाते हैं, वो उनको उर्दू समझने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, जिसकी वजह से हम उनको उर्दू साउंड्स के साथ बताते हैं ताकि उनको उर्दू पढ़ने में और समझने में आसानी हो। तो सबसे पहले हमारे पास है अलिफ़। अलिफ़ का साउंड है आ। अलिफ़ मद्दा का साउंड है डबल ए आ। अलिफ आ, अलिफ मद्दा डबल ए के साथ आ। बे का साउंड है ब। ये बे है, बे की छोटी शक्ल और बे का साउंड ब। पे, पे की छोटी शक्ल और पे का साउंड है प। ते की छोटी शक्ल और ते का साउंड है त। टे की छोटी शक्ल और टे का साउंड है ट। ते और टे को हमेशा हम टी के साथ ही प्रोनाउंस करते हैं। से की छोटी शक्ल, इसको हम एस के साथ प्रोनाउंस करेंगे स। जीम, जीम की छोटी शक्ल और इसको हम करेंगे जे के साथ ज। चे की छोटी शक्ल और इसको हम करेंगे सी एच ए च। सी के साथ जब भी हम एच लगाते हैं तो वो चे की साउंड देता है। हे की छोटी शक्ल और इसको हम प्रोनाउंस करेंगे एच से ह। खे की छोटी शक्ल और खे को हम करेंगे के एच और ए के साथ ख। के साथ जब एच आता है तो वो खे की साउंड देता है। सी के साथ जब एच आता है तो वो चे की साउंड देता है। दाल, डी और ए ड। डाल, डबल डी और ए। क्योंकि डाल जो है हम उसको ज़रा ज़ोर से पढ़ते हैं, ज़ोर लगाते हैं, तो इसलिए इसको डबल डी के साथ हम कर सकते हैं प्रोनाउंस। जाल, जी ए, इसका साउंड है ज, यानी कि जी का साउंड आएगा। रे, आर का साउंड देता है। अड़े, आर का साउंड देता है। जे, जी का साउंड देता है और जे भी जी का साउंड देता है। सीन, सीन की छोटी शक्ल, ये देता है एस का साउंड स। शीन, शीन की छोटी शक्ल, ये देता है एस एच और ए श। एस के साथ एच लगाएंगे तो वो शीन का साउंड देगा श। स्वाद, स्वाद की छोटी शक्ल, ये साउंड देगा एस का स। ज्वाद, ज्वाद की छोटी शक्ल, ये साउंड देगा जी का। तोए, तोए की छोटी शक्ल नहीं होती है, इसीलिए ये साउंड देगा टी का। जोए, जोए की छोटी शक्ल भी नहीं होती है, इसीलिए ये साउंड देगा जी का। आइन, आइन जो है उसको हम ए के साथ करेंगे, ए या फिर एन। एन, गाइन को हम साउंड देंगे जी और एच का। जी के साथ एच आएगा तो ये गाइन का साउंड देगा, यानी कि ग। फे, एफ और ए फ, फे का साउंड एफ से निकलता है। काफ, नुक्तों वाली जो काफ होगी उसको हम निकालेंगे क्यू से क। हम नुक्तों वाली काफ के जितने भी हरूफ होंगे वो क्यू से स्टार्ट होंगे। जो काफ सोशे वाली होती है उसके साउंड है के से क। ये बात आपने याद रखनी है कि नुक्तों वाली काफ क्यू से और डंडे वाली काफ के से। इसी तरह है गाफ, गाफ का साउंड है जी एच। जैसे गैन का साउंड था जी एच, इसी तरह गाफ का साउंड भी जी एच है ग। लाम, एल ए ल। मीम, एम
ए म। नून, नून की छोटी शक्ल, नून को हम साउंड प्रोनाउंस करेंगे एन से। वाव को हम प्रोनाउंस करेंगे डब्ल्यू या फिर वी से, दोनों से प्रोनाउंस हो सकता है। हे को हम साउंड करेंगे एच के साथ। हमज़ा को हम साउंड नहीं करेंगे क्योंकि हमज़ा किसी भी लफ्ज़ के ऊपर इस्तेमाल होता है। ये का साउंड है वाई से। य और बड़ी ए का साउंड भी वाई के साथ है, ये भी है य। तो चलिए एक बार हम अपने पूरे लेसन को रिपीट कर लेते हैं। अलिफ का साउंड है अ, अलिफ मद्दा अ, बे ब, पे प, ते त, टे ट, से स, जीम ज, चे च, CHA, हे ह, खे ख, KHA, दाल ड, दाल DA, जाल ज, रे र, अड़े र, जे ज, से ज, सीन स, शीन श, SHA श, स्वाद स, ज़्वाद ज, तोए ट, ज़ोए ज़, एन AN, गैन ग, फे फ, क़ाफ क़ा, काफ का, गाफ ग, लाम ल, मीम म, नून न, वाओ W या V से स्टार्ट होगा, हे ह, ये य और ये य। हमज़ा को हम इसलिए प्रोनाउंस नहीं करेंगे क्योंकि हमज़ा हमेशा लफ्ज़ों के ऊपर आके उनको मायनीब देता है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।